दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर नलिन कुमार सूरी आज एक नए वीडियो में बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक पर, बहुत कॉमन प्रॉब्लम पर चलिए चर्चा करते हैं टीथ ग्राइंडिंग के ऊपर, जिसे हिंदी में हम कहते हैं दांतों का चबाना, या जिसको कहते हैं किटकिटाना, या कह सकते हैं पीसना। चलिए आज इसी पे चर्चा करते हैं। ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, विश्व में बहुत लोगों को होती है। ये छोटे बच्चों से लेके बड़े बूढ़ों तक ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। ये अक्सर छोटे बच्चों में 2 से 5 साल के बीच में होती है और धीरे धीरे ये स्वतः ही ये इन बच्चों में ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है। लेकिन कुछ लोगों में ये लगातार बनी हुई रहती है। इसमें होता क्या है कि जब दांत लगातार ऐसे किड़किड़ाते रहेंगे तो क्या होता है कि जो ऊपर का एनामल होता है दांतों का, वो घिस जाता है। उसमें छोटे छोटे गड्ढे पड़ सकते हैं, डिफॉर्म टीथ हो सकते हैं, उनमें हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है। वो ठंडे गर्म का उन्हें बहुत ज़्यादा महसूस होने लग जाता है, डिसफिगरमेंट हो जाती है दांतों की। और उसके चलते चलते फिर जो है, जो आपके फेस का स्ट्रक्चर है वो भी बदसूरत सा हो जाता है। और साथ ही साथ आगे चलकर अगर ये प्रॉब्लम लगातार बनी रहे तो हमारे जो कानों के पास जॉइंट्स होते हैं, जिसे हम टीएमजे कहते हैं या टेम्पोरो मैंडिबुलर जॉइंट्स कहते हैं, जो नीचे की जॉ बोन है और स्कल के साथ जहां अटैचमेंट होता है, उसको हम टीएमजे जॉइंट्स कहते हैं। उसमें भी लगातार प्रेशर पड़ते रहने से, स्ट्रेस पड़ते रहने से वहाँ के लिगामेंट्स जो हैं वो वीक हो जाते हैं, उनमें इतना अलाइनमेंट नहीं बन पाता है। और उसकी वजह से दांतों की जॉ का भी अलाइनमेंट ना बनने से वहाँ पर लॉक जॉ भी हो सकता है। और फिर वो इस प्रकार की प्रॉब्लम भी ऐसे देखी जाती है, जिनको लगातार टीथ ग्राइंडिंग की प्रॉब्लम बनी रहती है। अब देखिए इसमें होता क्या है। इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि ये इतना ही नहीं, ये दिन के समय भी लोग, कई कुछ लोग जो हैं अपने दांतों को किड़किड़ाते हैं, पीसते हैं। ये भी देखा गया आमतौर पे ये प्रॉब्लम सोते हुए होती है, सबकॉन्शियस माइंड में होती है। लेकिन कुछ लोग जो हैं डे डे टाइम में जगे हुए भी इस प्रकार की उनको टीथ ग्राइंडिंग होती है, वो इतने इरिटेट हो जाते हैं कि वो अपने दांतों को चबाने लग जाते हैं, घिसने लग जाते हैं। अच्छा, अब देखिए, अब बात आती है कि आखिर ये प्रॉब्लम बनती कैसे। देखिए, जब किसी छोटे बच्चों में 2 और 5 साल के बीच में, ये अक्सर बहुत बच्चों में मिलती है। जब घर में कोई नया बच्चा पैदा होता है तो सारे परिवार की, पेरेंट्स की जो अटेंशन है उस बच्चे, छोटे बच्चे की तरफ चली जाती है। और ये जो दूसरा बच्चा घर में था वो अपने को इग्नोर फील करता है, उसको इतना लव एंड अफेक्शन नहीं मिल पाता है, इतना टाइम पेरेंट्स नहीं दे पाते हैं। तो उसकी वजह से इतने छोटे बच्चे में इरिटेशन आ जाती है। वो उसमें मतलब एक प्रकार से हीन भावना आ जाती है, और उसकी वजह से वो रात को जब सोया होता है तो वो अपने दांतों को किड़किड़ाता है। और आमतौर पे पेरेंट्स समझते हैं इसके पेट में कीड़े हैं जिसकी वजह से इसको ये प्रॉब्लम आ रही है। ऐसा नहीं होता। ये केवल केवल पेरेंट्स चाइल्ड के रिलेशनशिप सही नहीं होने से, या जिस एनवायरनमेंट में बच्चा रह रहा है वहाँ पर, अगर वहाँ पर लड़ाई झगड़ा होता रहता है पेरेंट्स का, या घर का माहौल अच्छा नहीं है, या उसके पास इतने अच्छे खिलौने नहीं हैं, उसे खेलने को कुछ नहीं मिलता है, खाने को पूर्ण रूप से डाइट नहीं मिलती है, तो ऐसे बच्चों को अक्सर ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। वो रात के समय सबकॉन्शियस माइंड में दांतों को किड़किड़ाते हैं। और जो थोड़े बच्चे बड़े हो जाते हैं उनमें क्या होता है, जब वो स्कूलिंग उनकी शुरू हो जाती है तो वो उनके ऊपर बहुत बड़ा स्ट्रेस पेरेंट डाल देते हैं, पेरेंट्स की वजह से, कि वो अपनी परफॉर्मेंस अच्छा करे, होमवर्क अच्छा करे, ट्यूशन समय से जाए, या उसके ऊपर पढ़ाई का इतना बोझ डाल दिया जाता है कि वो बच्चा फिर सोते हुए इरिटेशन होने की वजह से, जब उसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं बन पाती है तो वो अपने दांतों को किड़किड़ाता है। तो इसी प्रकार से ये केवल स्कूलिंग में नहीं देखा जाता, ये प्ले ग्राउंड में भी होता है। जिन बच्चों की पर्सनैलिटी अच्छी नहीं होती, या जो अच्छा गेम नहीं खेल पाते हैं, उनको, जो उनके यार दोस्त होते हैं, उनको चिढ़ाने की वजह से भी ये बच्चे जो हैं उनमें एक हीन भावना आ जाती है, और वो सोते वक्त अपने दांतों को किड़किड़ाते। कहने का मतलब यह है कि किसी भी रूप में उनको जब मानसिक तनाव मिलता है तो ऐसे बच्चे अपने को खुशनुमा ना पाके, रिलैक्सेशन ना पाके एक स्ट्रेस की लाइफ जीते हैं। तो ऐसे बच्चों को जो है उनके दांत किड़किड़ाते हैं।
इसी प्रकार से जो बड़े लोग होते हैं, जो अपना युवा अवस्था में होते हैं या बड़े बूढ़े होते हैं, अगर उनका एनवायरनमेंट ठीक नहीं है, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट अच्छा नहीं है, मतलब कि जहाँ वो काम करते हैं या जिस घर में वो रहते हैं या उनका सोशल सर्कल अच्छा नहीं है, सामाजिक व्यवस्था में उनमें वो अपने को एडजस्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो इस प्रकार के लोगों में भी दांतों का किड़किड़ाना होता है होती है या और किसी प्रकार का भी स्ट्रेस अगर किसी भी किस्म का होगा, तो वो रात के समय सोते हुए सबकॉन्शियस माइंड में उनके दांत किड़किड़ाते हैं और उनको ग्राइंडिंग करते हैं और उसकी वजह से उनके दांत खराब हो जाते हैं। और जैसे मैंने पीछे सारी आपको कॉम्प्लिकेशंस बताई, इस प्रकार की परेशानियों में ये लोग घिर जाते हैं। फिर देखिए, ये एक सोशल स्टिग्मा भी आ जाता है। वो अपने आप अकेला सोना पसंद करते हैं, किसी ग्रुप में सोने में या उन्हें सोने में उन्हें हीन भावना की होती है। अगर वो सोते भी हैं तो रात के समय क्या होता है कि दूसरे लोग, एक अनॉइंग की आवाज़ निकलती है, तो दूसरे जो साथ सोए हुए लोग हैं वो उनसे डिस्टर्ब होते हैं। तो अब इसके लिए हमें हल क्या करना चाहिए, इसका निदान क्या होना चाहिए? तो देखिए, सबसे पहली बात है कि अगर घर में कोई छोटा बच्चा पैदा होता है, तो जो ऑलरेडी जो बच्चा है उसकी तरफ पूरा लव एंड अफेक्शन रखें। वो छोटे बच्चे के साथ उसको भी खेलने को दें, उसको उसके पास बिठाइए कि ये घर में जो नया बच्चा आया है ये आप ही का है, और इसके साथ उसका लव एंड अफेक्शन बढ़ाइए और बच्चे को पूरी तवज्जो दीजिए, जिससे कि उसके अंदर किसी प्रकार की हीन भावना ना आए। सेकेंडली, जो बच्चे स्कूल जाने वाले हैं उनको ज़्यादा परफॉर्मेंस अच्छी लाने के लिए बहुत ज़्यादा पढ़ाई का बर्डन मत डालिए, क्योंकि ज़्यादा पढ़ाई का बर्डन डालने से उनका जो है और ज़्यादा कमज़ोर हो जाएंगे, उनकी पढ़ाई से मन उचक जाएगा। अगर वो जितने भी नंबर लाते हैं आप उसको उत्साहन बढ़ाइए कि अच्छा किया कि आप इतने नंबर आए, और अच्छा परफॉर्मेंस करिए। किसी भी प्रकार से उसे डांटना फटकारना नहीं चाहिए और अच्छा करने के लिए उसे प्रेरित करना चाहिए, उसका उत्साह बढ़ाना चाहिए। इसी प्रकार से अगर वो प्ले ग्राउंड में खेलता है तो जैसा भी वो खेले, हारे या जीते, उसे कहो कि आप इस गेम को एंजॉय करो, इसमें कोई कंपटीशन नहीं होता। आप अपने फिजिकल को स्ट्रांग बनाइए। अगर वो कमज़ोर है, शारीरिक रूप से कमज़ोर है, तो अपनी डाइट पे इम्प्रूवमेंट करे और एक्सरसाइज करे और खुश होके वो, अगर वो आना जाना उसका गेम खेलने में मन लगा रहेगा, तो वो कभी भी दांतों को किड़किड़ाएगा नहीं। इसी प्रकार से जो बड़े लोग हैं वो भी अपने अंदर एक एनालिसिस करें, सेल्फ एनालिसिस करें कि मेरे शरीर में क्यों स्ट्रेस लेवल इतना ज़्यादा है। जो जो कारण उसको नज़र आते हैं उनको दूर करने की वो कोशिश करें। तो इसके लिए अपने अंदर एश्योरेंस पैदा करें कि ये कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं है और इसको हम आसानी से इसका हल कर सकते हैं। फिर देखिए, एक मेडिटेशन जो है एक बहुत साधारण, बहुत आसानी आसान विद्या है, जिसकी वजह से हम अपने को रिलैक्स कर सकते हैं। ये मेडिटेशन सीखना बहुत मुश्किल काम नहीं है। किसी भी ऐसे गुरु के पास जाके, किसी भी योगा क्लास में जाकर आप मेडिटेशन सीख सकते हैं। योगा भी एक बहुत अच्छा रिलैक्सेशन विधि है। इससे भी आपके सारे शरीर में रिलैक्सेशन आएगा और आप आसानी से आप रिलैक्स होना सीख सकते हैं। फिर देखिए, इसके साथ साथ अगर मान लो कुछ छोटे टिप्स भी हैं कि रात के समय आप कोई भी फल लेके उसको मिंच करिए। सेब बहुत अच्छा फल है, इसको आप चबाइए। जब चबाने से क्या होगा कि वो दांतों का अलाइनमेंट भी ठीक धीरे धीरे बनता चला जाएगा और आपको नींद भी अच्छी आएगी, क्योंकि आपका ग्लूकोज लेवल भी ब्रेन में जब अच्छा मिलता रहेगा तो आपको नींद भी साउंड आएगी, और आप जब रिलैक्स होके सोएंगे तो आपको ग्राइंडिंग भी प्रॉब्लम नहीं बनेगी। इसके साथ साथ एक छोटा सा टॉवल लीजिए, उसे थोड़ा गुनगुने पानी में या वैसे ही उसे गर्म कर लीजिए प्रेस लगाकर, और अपने चिक्स के पास उसे उसे लेके लेट के सोएंगे तो तब भी आपको बहुत रिलैक्सेशन मिलेगा और उसकी वजह से फिर आपको ग्राइंडिंग की प्रॉब्लम नहीं होगी। और ये भी अक्सर देखा गया है कि जो क्रॉनिक ड्रिंकर्स होते हैं, काफ़ी ज़्यादा ड्रिंक करते हैं, वो भी सोते हुए वो टीथ का ग्राइंडिंग करते हैं, तो वो अपना अल्कोहल लेवल कम कर दें और उसकी वजह से भी फिर उन्हें ग्राइंडिंग की प्रॉब्लम नहीं बनेगी। तो इस प्रकार से ये कुछ छोटे छोटे टिप्स हैं। अगर ये इसको फॉलो करेंगे तो क्या होगा कि आपका ये ग्राइंडिंग की प्रॉब्लम बिना किसी मेडिसिन के, बिना किसी और जैसे गार्ड आता है, एक टीथ गार्ड आते हैं, उनका भी डेंटिस्ट इस्तेमाल करते हैं। जिन लोगों को इस प्रकार की समस्या से उलझ जाते हैं, नहीं वो सुलझ पाती, वो अपने को रिलैक्स नहीं कर पाते, तो उनको सेफ्टी देने के लिए एक टीथ गार्ड आता है,
वो उनके दांतों में लगा दिया जाता है कि रात के समय आप ये लगा के सोएं, जिससे आपस में दांत नहीं टकराएंगे और उससे क्या होगा कि आपके दांतों की शेप भी फिर खराब नहीं होगी। लेकिन ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं, केवल अपने माइंड को एक ऑटो एनालिसिस करें, जिससे कि आप आसानी से अपने को रिलैक्स कर सकें, स्ट्रेस लेवल डाउन कर सकें। अगर अगर ये नहीं कर पाते तो आप किसी साइकेट्रिस्ट से जाके मिलें, किसी साइकोलॉजिस्ट के साथ से आप अपना कंसल्टेशन लें और वहाँ से आप अपना स्ट्रेस लेवल डाउन कर सकते हैं। इसी के साथ अगर ये मेरे वीडियो आपको पसंद आए तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और ऐसे वीडियो अगर सुनना चाहते हैं तो मेरे चैनल को कृपा करके सब्सक्राइब करें। इसी के साथ मैं आपसे अलविदा चाहता हूँ। फिर मिलेंगे, किसी और वीडियो पे चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, गुड बाय। थैंक यू वेरी मच।